শিলিগুড়িতে একাধিক বিষয় নিয়ে আলোচনায় বসলেন সাংসদ রাজু বিস্তা পরে সাংবাদিকদের তৃণমূল কংগ্রেসের সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদকের বিরুদ্ধে কড়া সমালোচনা করেছেন তিনি বলেছেন নেতাজি ইন্ডোরে ঢাকা বৈঠকে আসলে দু হাজার ছাব্বিশ সালের নির্বাচনে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় পরাজয়ের প্রস্তুতি মাত্র তার মতো এবারই মুখ্যমন্ত্রী পরাজিত হতে চলেছেন রাজু বিস্তার অভিযোগ সিপিএম আমল রাজ্যের এমন দুরবস্থা হয়নি যা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় তিনবারের শাসনে হয়েছে मजबूत है आत्मनिर्भर भारत है और आज बहुत सारे लोग जहाँ पहले सस्ते के से में जा रहे थे वो वापस स्विच कर रहे हैं बीएसएनएल को भी तो भी प्रॉफिट आया हम भी सस्ते का बिल्कुल भी और मतलब अपना टेक्नोलॉजी है और साथ में हम हम भारतीय हैं और हमें गर्व है बी एस जैसे कि के बंगाल इलेक्ट्रिसिटी है

एन और रोड मिनिस्ट्री है और अन्य जो है इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनियां है ये लोग सब बैठ करके अभी मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ ये जो कोरोनेशन ब्रिज बनना था तो रोड मिनिस्ट्री तैयार है अब थोड़ी सी उसमें रेलवे की जमीन चाहिए थी तीन साल लग गए उनसे अप्रूवल लेने में फिर उनसे लाए तो फॉरेस्ट की अलग बीमारी थी कई साल उसमें लग गए तो ये जो आपस में क्योंकि हम सब लोग जनता के लिए है लेकिन हर आदमी अपने हिसाब से काम करता है जो कलेक्टिव एफर्ट हो तो पैसा भी बचेगा समय भी बचेगा और ये देश की बर्बादी है पैसे की तो मुझे लगता है इस पे और अधिक सजग होने की आवश्यकता है आज मैंने ये कहा कि एटलीस्ट हमारे जिले में चाहे स्टेट का, का काम हो चाहे केंद्र का, का काम हो मैंने इनको भी कहा कुछ भी आप मुझे फोन करिए मैं कंसर्न डिपार्टमेंट से बात करूंगा और आज भी इसी मीटिंग में मैंने जो रोड जो एन वाले बना रहे मैंने उनसे कहा इनके साथ मीटिंग करिए जब आप रोड बना रहे हैं बीच में डिवाइडर लगाएंगे इनको जो है अपनी केबल लगानी पड़ती है पांच फीट नीचे यानी करीब डेढ़ मीटर के आसपास तो बहुत है नीचे तो अगर डिवाइडर वाली जगह में ये केबल इंफ्रास्ट्रक्चर का लाइन बिज जाए तो रोड चाहे वाइडनिंग करो चाहे मोटा करो चाहे कुछ भी करो वो तो टूटेगा भी नहीं खराब नहीं होगा और कनेक्टिविटी मेंटेन रहेगी और पैसे की बर्बादी बचेगी तो ये सब बातें हैं मुझे लगता है थोड़ा सरकारी विभागों में जो काम करते हैं